ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି ତୁମେ। ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ରେ କିଛି ନୂଆ ଶିଖିବ, କିନ୍ତୁ ତା ପୂର୍ବରୁ ଆମେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସ୍ରେ କ'ଣ ଶିଖିଥିଲେ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିବା। ତୁମେ କହିପାରିବ, ଆମେ ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ? ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ଫର୍ମୁଲା ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ତୁମର ଡାଟାରେ ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ଭ୍ୟାଲୁ ବାହାର କରିପାରିବ। ତୁମେ କହିପାରିବ, ଆମେ ମିନିମମ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ? ମିନିମମ୍ ଫର୍ମୁଲା ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମେ ତୁମର ଡାଟାରୁ ମିନିମମ୍ ଭ୍ୟାଲୁ ବାହାର କରିପାରିବ। ତୁମେ କହିପାରିବ, ନର୍ମାଲ୍ ଏବଂ ପେଜ୍ ବ୍ରେକ୍ ପ୍ରିଭ୍ୟୁ ମଧ୍ୟରେ ପାର୍ଥକ୍ୟ କ'ଣ ଅଟେ? ନର୍ମାଲ୍ ଭ୍ୟୁରେ ତୁମେ ତୁମର ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ସିଟ୍କୁ ଦେଖିପାରିବ, କିନ୍ତୁ ପେଜ୍ ବ୍ରେକ୍ ପ୍ରିଭ୍ୟୁରେ ତୁମେ କେବଳ ତୁମର ଡାଟା ଯେଉଁ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଅଛି ସେହି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସିଟ୍କୁ ଦେଖିପାରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ଅନ୍ କର ଏବଂ ତୁମକୁ କୁହାଯାଇଥିବା ମାଧ୍ୟମରେ କ୍ୟାଲ୍କର ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କର। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖିବା ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ରେ ତୁମେ କ'ଣ ଶିଖିବ। ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ରେ ତୁମେ ପ୍ରଥମେ ଗୋଟିଏ ଟେବୁଲ ତିଆରି କରିବ, ତାପରେ ତୁମେ ଏହିସବୁ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ, ମ୍ୟାନୁଆଲ୍ ବ୍ରେକ୍, ସେଲ୍, ରୋ, କଲମ, ସିଟ୍, ସିଟ୍ ଫ୍ରମ୍ ଫାଇଲ୍, ହାଇପରଲିଙ୍କ, ଫଙ୍କସନ୍, ଫଙ୍କସନ୍ ଲିଷ୍ଟ ଏବଂ ସବୁଠୁ ଶେଷରେ ତୁମେ କିଛି ଚାଟ୍ ଅପ୍ସନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ, ଏବଂ ତାପରେ ତୁମେ କିଛି ଫର୍ମୁଲା ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ, ଯେପରିକି ଇଫ୍, ଏଣ୍ଡ, ଅର୍, କାଉଣ୍ଟ ଏବଂ କାଉଣ୍ଟ ବ୍ଲାଙ୍କ ଫର୍ମୁଲା। ପ୍ରଥମେ ଗୋଟିଏ ଟେବୁଲ ତିଆରି କର, କିମ୍ବା ତୁମେ ଆଗରୁ ସେଭ୍ କରିଥିବା ଗୋଟିଏ ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କର। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ମ୍ୟାନୁଆଲ୍ ବ୍ରେକ୍ ବିଷୟରେ ଶିଖିବା। ତୁମେ କହିପାରିବ, ସ୍ପ୍ରେଡ୍ ସିଟ୍ରେ ଆମେ ମ୍ୟାନୁଆଲ୍ ବ୍ରେକ୍ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ? ସ୍ପ୍ରେଡ୍ ସିଟ୍ରେ ମ୍ୟାନୁଆଲ୍ ବ୍ରେକ୍ର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ତୁମର ସିଟ୍ରେ କଲମ କିମ୍ବା ରୋକୁ ଅଲଗା କରିପାରିବ। ରୋ ଏବଂ କଲମକୁ ଯେତେବେଳେ ତୁମେ ବ୍ରେକ୍ କରିବ, ତୁମେ ସେହି ଭାଗକୁ ପ୍ରିଣ୍ଟ କରିପାରିବ ନାହିଁ। ଯଦି ତୁମେ ମ୍ୟାନୁଆଲ୍ ବ୍ରେକ୍କୁ ହଟାଇବା ପାଇଁ ଚାହିଁବ, ତେବେ ତୁମେ ଏଡିଟ୍ ମେନୁକୁ ଯାଇ ଡିଲିଟ୍ ମ୍ୟାନୁଆଲ୍ ବ୍ରେକ୍ ଅପ୍ସନ୍ର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା ହଟାଇ ପାରିବ। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖିବା ଏବଂ ମ୍ୟାନୁଆଲ୍ ବ୍ରେକ୍ର ବ୍ୟବହାର ବିଷୟରେ ଅଧିକ ଶିଖିବା। ବର୍ତ୍ତମାନ ମ୍ୟାନୁଆଲ୍ ବ୍ରେକ୍ ଅପ୍ସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ତୁମେ ଯେଉଁ ରକୁ ବ୍ରେକ୍ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ, ଯେଉଁଠାରୁ ପ୍ରଥମେ ଗୋଟିଏ ସେଲ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଯେଉଁଠାରେ ତୁମେ ର ବ୍ରେକ୍କୁ ଇନସର୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ। ତାପରେ ତୁମର କର୍ସର୍ କିମ୍ବା ପଏଣ୍ଟର୍କୁ ଇନସର୍ଟ ମେନୁକୁ ନେଇ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାପରେ ସେଠାରେ ଥିବା ମ୍ୟାନୁଆଲ୍ ବ୍ରେକ୍ ଅପ୍ସନ୍କୁ ଉପରେ ତୁମର କର୍ସର୍ ରଖ। ଏହାପରେ ରୋ ବ୍ରେକ୍ ଅପ୍ସନ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ, ଏଠାରେ ଦ୍ୱିତୀୟ ରୋ ତଳେ ଗୋଟିଏ ଗାର ଆସିଯାଇଛି, ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ। ତୁମେ ଏହାକୁ ଗୋଟିଏ ପେଜ୍ରେ ହିଁ ଦେଖିପାରୁଛ, ଏହାକୁ ଯଦି ତୁମେ ଦୁଇଟି ପେଜ୍ରେ ଦେଖିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବ, ତେବେ ତୁମର କର୍ସର୍କୁ ଫାଇଲ୍ ମେନୁକୁ ନେଇ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ତାପରେ ଏଇଠାରେ ଥିବା ପେଜ୍ ପ୍ରିଭ୍ୟୁ ଅପ୍ସନ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ, ବ୍ରେକ୍ ହୋଇଥିବା ପ୍ରଥମ ରୋଟି
प्रथम पेज रे आसी जो भाई भिडियो देखा जाई अन्य रो गुड़िक अन्य डाटा गुड़िक तुम्हें देखापी ये तुम्हें स्क्रॉल बार को तौक करी ये द्वितीय पेज रे तुम्हें अन्य डाटा गुड़िक देखिपर एवं पूर्वावस्था को आसवापी ये क्लोज प्रीव्यू ऑप्शन उपर गोटे थर क्लिक कर एवं कलम ब्रेक ऑप्शन रो व्यवहार पर तुम्हें यार गोटे सेल को सिलेक्ट कर जोठार कलम ब्रेक को अप्लाई करने चाहछ तापर तुम कर्सर किंबा पॉइंटर को इनसर्ट मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर तापर मैनुअल ब्रेक को जाई एठारे कलम ब्रेक ऑप्शन को गोटे थर क्लिक कर यह द्वारा तुम्हें देखिपर यह प्रथम कलम पाखरे गोटे गार आसी पेज प्रिव्यू रे देखापी तुम्हें पुनर्बार फाइल ऑप्शन को जाई गोटे थर क्लिक कर तापरे पेज प्रीव्यू ऑप्शन पाख को तुम कर्सर नहीं गोटे थर क्लिक कर यह द्वारा तुम्हें देखिपर ब्रेक होता कलम टी प्रथम पेज आसी जो भाई तुम भिड देखिपार एबे अन्य डाटा गुड़ी को देखापी तुम्हें यार स्क्रॉल बार को किंबा यार डाउन एरो की को प्रेस करी अन्य डाटा गुड़ी को द्वितीय पेज रे देखिपर एवं पूर्वावस्था को आसवापी यार क्लोज प्रीव्यू ऑप्शन उपर गोटे थर क्लिक कर वर्तमान तुम्हें जदि रो ब्रेक एवं कलम ब्रेक को हटाया चाहिए तेबे तुम्हें तुम पॉइंटर किंबा कर्सर को एडिट मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर तापर यह डिलीट मैनुअल ब्रेक ऑप्शन पाख को तुम कर्सर नियो जो भाई वीडियो देखा जाई से तुम्हें देखिपर कलम ब्रेक रो ऑप्शन रही प्रथम यठार कलम ब्रेक ऑप्शन उपर गोटे थर क्लिक कर यह द्वारा तुम्हें देखिपर कलम ब्रेक होता लाइन टी वर्तमान हटि जाइए अर्थात कलम ब्रेक हटि जाइए यापर रो ब्रेक को हटायापी जो सेल को तुम्हें सिलेक्ट करथरे सिलेक्ट कर एबे पुनर्बार एडिट मेनू को जाओ एवं तापर डिलीट मैनुअल ब्रेक ऑप्शन को जाओ जो भाई वीडियो रे देखा जाए यापर रो ब्रेक ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर यह द्वारा रो ब्रेक अप्लाई होता लाइन टी हटि जीवो जो भाई तुम्हें वीडियो रे देखी पारु छो तुम्हें कही परिबो आमे सेल ऑप्शन रो व्यवहार काहेकि करू सेल ऑप्शन साहाज्य रे तुम्हें तुम्हारो सीट रे गोटे नुआ सेल को इनसर्ट करि परिबो किंबा गोटे नुआ सेल आनी परिबो तुम्हें सेल को इनसर्ट करिबा पई शॉर्टकट कमांड कंट्रोल ता सहित प्लस बटन रो व्यवहार करिबो आसो एही वीडियो साहाज्य रे सेल ऑप्शन रो व्यवहार विषय रे सिखिबा वर्तमान सेल ऑप्शन रो व्यवहार करी सेल को इनसर्ट करिबा पई प्रथमे तुम्हें गोटे सेल को सिलेक्ट कर जेउठारे तुम्हें नुआ सेल को इनसर्ट करिबा पई चाहुछो एबे वीडियो रे देखा जाइथिया बळी एठारे B2 सेल को सिलेक्ट करो तापरे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को इनसर्ट मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर यह परे सेटर थिबा सेल ऑप्शन उपर गोटे थर क्लिक कर किंबा तुम्हें शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस प्लस बटन को व्यवहार करि परिबो यह परे तुम्हें देखि परिबो तुम आगर गोटे बॉक्स ओपन हेउची जेउठारे विभिन्न प्रकार ऑप्शन रहिछि प्रथम ऑप्शन टी शिफ्ट सेल्स डाउन अर्थात नुआ सेल टी इनसर्ट हेला परे सेठार तिबा सेल टी तळकु आसी जीवो किंबा द्वितीय ऑप्शन रे सही सेल टी डाहाण को चली जीवो एवं ता परवर्ती ऑप्शन रहिछि जोटा कि एंटायर रो संपूर्ण रो इनसर्ट होई जीवो किंबा संपूर्ण कॉलम इनसर्ट हेबो
एबे प्रथम ऑप्शन टी सिलेक्ट करो तापरे गोटे थरो ओके बटन ऊपर प्रेस करो एहा द्वारा तुम्हें देखी पारिबो गोटे नुवा सेल आसी जाई छी एवं सेठार तिबा सेल टी तळकु चली जाई छी एही भली भाबरे तुम्हें सेल ऑप्शन रो व्यवहार करि पारिबो तापरे आसो रो ऑप्शन विषय रे सिखिबा तुम्हें कहि पारिबो आमे रो ऑप्शन रो व्यवहार काहे की करू रो ऑप्शन रो सहाय्य रे तुम्हें तुम्हारो सीट रे गोटिए नुवा रो इंसर्ट करि पारिबो आसो वर्तमान एही वीडियो को देखी रो ऑप्शन रो व्यवहार विषय रे अधिक सिखिबा वर्तमान रो ऑप्शन सहाय्य रे गोटे रो को इंसर्ट करिबा पई प्रथमे गोटे सेल को सिलेक्ट करो जेउठारे तुमे रो को इंसर्ट करिबा पई चाहुछो एबे तुमे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को इंसर्ट मेनू को नै गोटे थरो क्लिक करो तापरे सेठार थिबा रो ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक करो एहा द्वारा तुमे देखि परिबो तुमे सिलेक्ट करथिबा सेल उपरे गोटे नुवा रो इंसर्ट होई जाइछि एवं एठार तुमे टाइप मध्ये करि परिबो एठारे नेम जगह रे तुम्हें किसी नाम लिखि परिबो एवं जे भली एठारे मैथ अछि मैथ रो एठार मार्क तुम्हें लिखि परिबो तापर इंग्लिश रो मार्क लिखि परिबो जे भली वीडियो रे टाइप करा जाइछि से भली आर्ट्स रो मार्क एठारे लिखि परिबो एही भली भाबरे तुम्हें रो ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो आसो तापरे कलम ऑप्शन विषय रे सिखिबा तुम्हें जानिछो कि आमे कलम ऑप्शन रो व्यवहार काहे की करू कलम ऑप्शन सहाय्य रे तुम्हें तुम्हारा सीट रे बहुत गुड़िए कलम को इंसर्ट करि परिबो एही वीडियो को देखी कलम ऑप्शन रो व्यवहार विषय रे अधिक सीख वर्तमान कलम ऑप्शन सहाय्य रे कलम को किपरि इंसर्ट करा जाए ताहा देखिबा एथि पई प्रथमे गोटे सेल को सिलेक्ट करो जेउठारे तुम्हें कलम को इंसर्ट करिया पई चाहुछो तापरे तुम्हें तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को इंसर्ट मेनू को नै गोटे थरो क्लिक करो या परे एठार थिबा कलम ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक करो एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो तुम्हारा सीट रे गोटे नुवा कलम इंसर्ट होई जाइछि जेउठारे तुम्हें सेल को सिलेक्ट करथिलो एबे एठार तुम्हें टाइप करि परिबो जेउभली वर्तमान एठारे रोल नंबर टाइप करा जाइछि एवं ता परे एभली प्रत्येक सेल ले तुम्हें रोल नंबर गुड़ी को लेखि परिबो जेउभली वीडियो टाइप करा जाउछि एही भली भाबरे तुम्हें कलम ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो आसो वर्तमान सीट ऑप्शन विषय रे सिखिबा तुम्हें कहि परिबो आमे सीट ऑप्शन रो व्यवहार काहे की करू सीट ऑप्शन सहाय्य रे तुम्हें बहुत सीट आनी परिबो किंतु तुम्हें सीट ऑप्शन व्यवहार करिबा पूर्वरु तुम्हें जानिबा आवश्यक केऊ सीट रो पूर्वरु एवं केऊ सीट रो परे तुम्हें नुआ सीट को इंसर्ट करिवा पई चाहुछो एही वीडियो को देखो एवं सीट ऑप्शन विषय रे सीखो वर्तमान सीट ऑप्शन रो व्यवहार करी तुम्हें नुआ सीट को इंसर्ट करि परिबो एथि पई प्रथमे तुम्हें तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को इंसर्ट मेनू को नै गोटे थरो क्लिक करो तापरे सेठार थिबा सीट ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक करो जेउ भली वीडियो रे देखा जाई छी एहा द्वारा तुम आगरे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठार तुम्हें देखि परिबो विभिन्न प्रकार ऑप्शन रही छी प्रथम ऑप्शन टी रे रही छी तुम्हें नुवा सीट टी को तुम्हें व्यवहार करथिबा सीट पूर्वरो इंसर्ट करिया पई चाहुछो
किंबा परे इनसर्ट करिया पय चाहौचो एटर तुमे तुमे व्यवहार करथिबा परे सिलेक्ट करो एर अर्थ नुवा सीट टी तुमे व्यवहार करथिबा सीट रो परे इनसर्ट हेबो एवं एटर तुमे केतोटे सीट को इनसर्ट करिवो ता मध्य सिलेक्ट करि पारिवो एबे गोटे थर ओके बटन उपर प्रेस करो यह द्वारा तुमे देखि पारिवो गोटे नुवा सीट इनसर्ट हेयैछि सीट फॉर नामरे एवं तुमे देखि पारिवो तुमे जे सीट टी को व्यवहार करथिलो ता हेउछि सीट 1 एवं एहार परे सीट फॉर नामरे गोटे नुवा सीट इनसर्ट होय जैछि जे भली तुमे वीडियो रे देखि पारुछो वर्तमान तुमे सीट फ्रॉम फाइल ऑप्शन विषय रे सिखिबो तुमे जानिछ कि आमे सीट फ्रॉम फाइल ऑप्शन रो व्यवहार काहे कि करू सीट फ्रॉम फाइल ऑप्शन सहाय्य रे तुमे पूर्वरो सेव करथिबा फाइल रो कोनसी गटिए सीट को आनी परिबो एवं ताहा को तुमरो सीट को आनी परिबो देखा जायथिबा वीडियो रो सीट फ्रॉम फाइल ऑप्शन विषय रे अधिक सिखो वर्तमान सीट फ्रॉम फाइल ऑप्शन रो व्यवहार करिवा पई प्रथमे तुमे तुमरो कर्सर किंबा पॉइंटर को इनसर्ट मेनू को नहीं गोटिए थरो क्लिक करो ता परे सेटर थिबा सीट फ्रॉम फाइल ऑप्शन पाखो को तुमरो कर्सर नियो जे भली वीडियो रे देखा जाय छी एवं सेठारे गोटिए थरो क्लिक करो एहा द्वारा तुम आगरे दुईटी बॉक्स ओपन हेबो ऊपर देखा जाउथिया बॉक्स रे तुमे तुमरा फाइल को सिलेक्ट करिवो जेउ फाइल टिकु तुमे इनसर्ट करिया पई चाहुछो एहा तुमे स्क्रॉल बार व्यवहार करी तुमे खोजी पारिवो तुमरा फाइल केउ ठारे अछि एबे वीडियो रे देखा जाइथिया भली डेस्कटॉप ऊपर क्लिक करो तापरे एटारे स्प्रेडशीट 1 ऊपर गोटे तरफ क्लिक करो तुमे देखि परबो या मध्य रे मध्य अनेक गुडे फोल्डर रहिछि एबे क्लास 1 उपर गोटे थरो क्लिक करो एहा परे एठारे क्लास 1 नामर थिबा स्प्रेडशीट फाइल को क्लिक करो एहा को सिलेक्ट करबा परे एजर थिबा ओपन ऑप्शन उपर गोटे थरो क्लिक करो एबे एही बॉक्स रे तुमे सिलेक्ट करिवो जेउ शीट टिकु तुमे इनसर्ट करिया पई चाहुछो एजर तुमे देखि परबो फाइल ले तीनोटे सीट रहिछि एबे सीट 1 को सिलेक्ट करो एवं जे भली वीडियो रे देखि पारुछो कि पूर्वर ऑलरेडी सिलेक्ट होई अछि कि एही सीट टी तुमे व्यवहार करथिबा सीट रो पूर्वर इनसर्ट हेबो एहा परे ओके बटन को गोटे थरो क्लिक करो जे भली वीडियो रे देखा जाइछि एहा द्वारा तुमे देखि पारिबो तुमे बाछितिबा सीट टी तुमे व्यवहार करथिबा सीट रो पूर्वर इनसर्ट होई जाइछि सीट 1 अंडरस्कोर 2 नामरे जे भले तुमे वीडियो रे देखि पारुछो एही नुवा सीट टी आसी जाइछि तुमो फाइल रे एबे तुमे चेक करि पारिबो तुमरो पूर्व सीट सीट 1 नामरे आगरो रहिछि एहा को क्लिक करी तुमे चेक करि पारिबो तुमे व्यवहार करथिबा सीट टी पूर्वर अछि एवं एहा पूर्वर तुमे सिलेक्ट करथिबा सीट टी इनसर्ट होई जाइछि आसो वर्तमान हाइपरलिंक ऑप्शन विषय रे सिखिबा तुमे जानिछ कि आमे हाइपरलिंक रो व्यवहार काहे कि करू जेमिति कि तुमे राइटर एवं इंप्रेस रो अध्याय रे सिखि सारिछ हाइपरलिंक द्वारा तुमे तुमरो फाइल कु आउ गोटिए फाइल सह लिंक करि परिबो एवं ताहा कु ओपन करि परिबो एवं व्यवहार करि परिबो वर्तमान तुमे समस्ते हाइपरलिंक रो व्यवहार करी सेव होइथिबा कैल्क फाइल कु ओपन करो जदी तुमकु किछ असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो कु देखो वर्तमान
हाइपरलिंक ऑप्शन रो व्यवहार करिवा पई प्रथमे तुमे तुमर कर्सर किंबा पॉइंटर को प्रथमे तुमे गोटिए सेल को सिलेक्ट करो जेउठारे तुमे हाइपरलिंक द्वारा फाइल को अटैच करिवा पई चाहुछो। तापरे तुमे तुमर कर्सर किंबा पॉइंटर को इनसर्ट मेनू को नहीं गोटिए थर क्लिक करो। एहा परे सेठर थिबा हाइपरलिंक ऑप्शन उपरे गोटिए थर क्लिक कर जो भली वीडियो रे देखा जाइछि। एहा द्वारा तुम आगरे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे तुमे फाइल को अटैच करिया पई प्रथमे एठारे फाइल ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर। एहा द्वारा तुम उपरे एहा द्वारा तुम आगरे आ गोटे बॉक्स ओपन हेबो जेउठारे तुम फाइल केउठारे अछि तुमे ताहाकु खोजी अटैच करि परिबो। एबे तुमे चेक करि परिबो तुमरो फाइल टी डेस्कटॉप रे अछि किंबा एबोले बारे तुमे चेक करि परिबो केउठारे तुमरो फाइल टी अछि। स्क्रॉल बार एथिबाय व्यवहार करि परिबो किंबा तुमे चेक करि परिबो हा डॉक्यूमेंट रे अछि। एबे स्क्रॉल बार व्यवहार करी तुम्हें एठारे प्रथमे फाइल को सिलेक्ट करो तापरे ओपन ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक करो। एबे तुम्हें देखि पारिबो पाथ आगरे सेही फाइल रो लिंक टी आसी जाइछि एवं एठारे टेक्स्ट जगारे तुम्हें किछि नाम लिखि पारिबो जेउ नाम रे तुम्हें फाइल टी को अटैच करिवा पई चाहुछो। एहा परे अप्लाई ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक करो तापरे क्लोज ऑप्शन उपरे क्लिक करो। एबे तुम्हें देखि पारिबो एठारे हाइपरलिंक द्वारा तुम्हें लिंक करथिबा फाइल टी आसी जाइछि एवं तुम्हें जे नाम रे फाइल टी को लेखिथिलो हाइपरलिंक नाम रे फाइल टी आसी जाइछि। वर्तमान एही फाइल टी को ओपन करिवा पई प्रथमे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को यहा ऊपर को आनो तापरे कंट्रोल बटन को प्रेस करी टचपैड किंबा माउस रो बाम बटन को गोटे थर प्रेस करो। एहा द्वारा तुम्हें देखि पारिबो तुम्हें अटैच करथिबा फाइल टी ओपन हो जाइछि एवं एहा को तुम्हें चेक करि पारिबो किंबा एथे काम करि पारिबो। वर्तमान एही फाइल रो आवश्यकता नथिबारु तुम्हें एहा को प्रथमे क्लोज करिनियो। एठारे क्लोज बटन को तुम्हारा कर्सर नै फाइल टी को क्लोज कर दियो। एहा परे तुम्हें पुनर्बार प्रथम सीट को आसी जिवो। एही परि भाबरे तुम्हें हाइपरलिंक रो व्यवहार करि परिबो। आसो वर्तमान फंक्शन ऑप्शन विषय रे सिखिबा। तुम्हें कहि परिबो आमे फंक्शन ऑप्शन रो व्यवहार काहे की करू। फंक्शन ऑप्शन स्प्रेडशीट रो गोटिए बहुत गुरुत्वपूर्ण ऑप्शन अटे कारण एहा द्वारा तुम्हें स्प्रेडशीट रे सबु फॉर्मूला गुड़ी को देखि पारिबो एवं ताहाकु व्यवहार करि पारिबो। एही वीडियो को देखो एवं फंक्शन ऑप्शन विषय रे अधिक सिखो। वर्तमान फंक्शन ऑप्शन लो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हें तुमर कर्सर किंबा पॉइंटर को इनसर्ट मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर। तापरे सेठारे थिबा फंक्शन ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर। एहा द्वारा वीडियो रे देखा जाइथियो भली तुम आगरे गोटे बॉक्स ओपन हेबो जेउठारे तुम्हें देखि परिबो एठारे विभिन्न प्रकार फंक्शन रहिछि। तुम्हें स्क्रॉल बार को व्यवहार करी एहा चेक करि परिबो एवं एठारे उपरे तुम्हें देखि परिबो कैटेगरी रे एठारे ऑल सिलेक्ट होइछि। जदि तुम्हें ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक करछो एठारे तुम्हें देखि परिबो विभिन्न प्रकार ऑप्शन रहिछि एवं तुम्हें जदि एठारे स्ट्रक्चर उपरे क्लिक करुछो तबे तुम्हें व्यवहार करथिबा फंक्शन विषय रे एठारे जानि परिबो अधिक। एबे पुनर्बार फंक्शन उपरे क्लिक करो एवं एठारे तुम्हें जो फंक्शन को व्यवहार करुछो ता एठारे आसी जाइथाय। एबे एठारे ऑप्शन थिबा नेक्स्ट ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक करो। एबे एठारे
नंबर तुम्हें इनसर्ट करी परिबो इधारे तुम्हें 50 एंटर करो तापरे ओके बटन ऊपर गोटे थरा प्रेस करो एबे तुम्हें देखी परिबो तुम्हें सिलेक्ट कोई थी बा सेल रे फंक्शन रो भेलू आसी ये ची जो भेलू तुम्हें सिलेक्ट करी थिलो एही बोली भापरे तुम्हें फंक्शन ऑप्शन रो व्यवहार करी परिबो परवर्ती ऑप्शन टी फंक्शन लिस्ट रो अटे तुम्हें कही परिबो आमे फंक्शन लिस्ट रो व्यवहार काहे की करू फंक्शन लिस्ट रो व्यवहार द्वारा स्प्रेडशीट रे तुम्हें तुम्हारो सब फॉर्मूला गुड़ी को गोटिए लिस्ट आकार रे देखी परिबो एवं तुम्हें सही गुड़ी को व्यवहार करी परिबो आसो एही वीडियो सहाय्य रे फंक्शन लिस्ट विषय रे अधिक सिखिबा वर्तमान फंक्शन फ्रॉम लिस्ट ऑप्शन रो व्यवहार करिवा पई तुम्हें तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को इंसर्ट मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक करो तापरे सेठारे थिबा फंक्शन फ्रॉम लिस्ट फंक्शन लिस्ट नामर थिबा ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक करो एहा द्वारा तुम सीट रे फंक्शन गुडी करो लिस्ट आसी जीवो जे भली वीडियो रे देखि पारछो एठारे तुम्हें विभिन्न प्रकार ऑप्शन सिलेक्ट करि परिबो एवं तार फंक्शन गुडी को इठारे तुम्हें स्क्रॉल बार को व्यवहार करी चेक करि परिबो जे भली वीडियो रे देखा जाई छी एई भली भाबरे तुम्हें अति सहज रे फंक्शन रो लिस्ट गुडी को चेक करि परिबो एवं ताको व्यवहार करि परिबो वर्तमान जदी तुम्हें एहा को डिलीट करिया पई चाहिबो एही लिस्ट को तबे पुनर्बार इंसर्ट मेनू को जाओ एवं ता परे इठारे फंक्शन लिस्ट ऑप्शन ऊपर आउ थरे क्लिक करो एहा द्वारा तुमे देखि परिबो वीडियो रे देखा जाय थिया भली फंक्शन लिस्ट तुम सीट रो हटी जाय छी ता परे तुमे चैट ऑप्शन विषय रे सिखिबो तुमे कहि परिबो आमे कैल्क रे चैट ऑप्शन रो व्यवहार काहे की करू चैट ऑप्शन रो व्यवहार करी तुम्हें तुम्हारा डाटा को ग्राफ आकार रे देखि परिबो चैट ऑप्शन द्वारा तुम्हें गोटिए रो को आ गोटिए रो सह तुलना करी परिबो मध्य उदाहरण स्वरूप जेते बेले तुम्हें दुईटी क्रिकेट टीम मध्य रे तुलना करी देखाई थाओ ताहा गोटिए प्रकार रो चैट अटे तुम्हें चैट को ग्राफ मध्य कहि परिबो आसो एही वीडियो रो सहाय्य रे चैट ऑप्शन विषय रे सिखिबा आरंभ करिबा वर्तमान चैट ऑप्शन रो व्यवहार करी तुम्हें तुम्हारा डाटा गुड़ी को चैट आकार रे तैयारी करि परिबो किंबा ग्राफ आकार रे करि परिबो एथि पई तुम्हें तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर द्वारा प्रथमे तुम्हारो डाटा गुड़ी को सिलेक्ट करो जो भली वीडियो रे देखा जाय छी एहा परे इंसर्ट मेनू को जाई गोटे थरो क्लिक करो ता परे एठार थिबा चैट ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक करो एहा द्वारा वीडियो रे देखा जाय थिया भली तुम आगरे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एवं एहारो प्रीव्यू ता पछरे देखा जिवो एठारे तुम्हें देखि परिबो विभिन्न प्रकार चैट रो टाइप रहिछि जे भली वीडियो रे देखा जाय छि एहा तुम्हें गोटे परे गोटे सिलेक्ट करी तुम्हें चेक करि परिबो एवं एहारो पछरे तुम्हें एहारो प्रीव्यू देखि परिबो जे भली वीडियो रे देखा जाय छि एई भली बारे तुम्हें गोटे परे गोटे चेक करि परिबो एबे तुम्हें लाइन सिलेक्ट करी चेक करी परिबो किंबा एरिया सिलेक्ट करी परिबो एई भली भाबरे तुम्हें गोटिए परे गोटे चेक करी तुम्हें याकु देखि परिबो यार प्रीव्यू एबे तुम्हें पाई चार्ट ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक करो तापरे नेक्स्ट उपरे क्लिक करो एहा दर तुम्हें देखि परिबो नेक्स्ट ऑप्शन रहउची डाटा रेंज तापरे आउ थरे नेक्स्ट उपरे क्लिक करो एथिरे डाटा सीरीज विषय रहिची
एवं आउ थरे क्लिक करो जोटा कि चार्ट एलिमेंट विषय रही विषय तुम्हें आग को जानिबो यापर फिनिश उपरे गोटे थर क्लिक करो या द्वारा तुम्हें देखि पारिबो तुम आगरे तुम सीट्रे चार्ट तैयारी हो जो थे तुम्हें देखिपर सबुगुड़ नाम पर अलग अलग कलर रही जो भाई भिडर देखिपु ए बी ब्लू कलर रही डार्क ब्लू कलर रही ए रेड कलर रही बी येलो कलर रही विभिन्न प्रकार कलर रही तुम्हें ये चार्ट को तुम इच्छा अनुसार तुम सीट्रे रखिपार जो भाई भिडियो देखा या को तुम्हें तुम सीट्रे तुम चाहूबा जगार रखिपार यही भाव में तुम्हें चार्ट ऑप्शन द्वारा तुम डाटा को रखिपार। वर्तमान तुम्हें आउ किसी फॉर्मूला विषय शिखब जमीती कि इफ एंड और काउंट एवं काउंट ब्लैंक तुम्हें कहीपर आमे इफ फॉर्मूलार व्यवहार कहीं करूँ। इफ फॉर्मूला बहुत सहज अटे किंतु बहुत गुरुत्वपूर्ण फॉर्मूला अटे। यह गोटे कंडीशनल फॉर्मूला अटे एवं यह भूल एवं ठीक को देखाई थाए। उदाहरण स्वरूप तुम्हें पास एवं फेल मध्य तुलना करि परिबो। आसो वर्तमान एही वीडियो को देखी इफ फॉर्मूला रो व्यवहार विषय अधिक शिखिबा। वर्तमान इफ फॉर्मूला रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हें एही ठारे टोटल वैल्यू बाहर करो एडिशन फॉर्मूला अर्थात सम फॉर्मूला रो व्यवहार करी एही ठारे प्रथम एफ टू सेल ले समान चिन्ह दियो तापर एस यू एम टाइप कर सम रो वैल्यू बाहर करिया पई तापर शिफ्ट एवं नाइन बटन को प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ करो तापर एठारे मैथमेटिक्स इंग्लिश एवं आर्ट्स रो मार्क गुड़ी को मिसाया पई तीनोटी को सिलेक्ट करो तापर शिफ्ट एवं जीरो बटन को प्रेस करी ब्रैकेट क्लोज करो तापर गोटे थर एंटर बटन को प्रेस करो। या द्वारा एठारे सम रो वैल्यू आसी जिवो अर्थात मिशाण फल आसी जिवो एफ टू सेल ले या परे एही सेल को आउ थरे सिलेक्ट करो एवं एठारे ब्लैक डॉट पाखरे तुम्हारा कर्सर को रखी या को तल को टाण जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि बाम बटन को दबाई रखी या द्वारा अन्य सेल गुड़ी करे मिशाण फल आसी जिवो। एबे जी वन सेल ले इठारे इफ फॉर्मूला अप्लाई करिया पई इठारे तुम्हें टाइप करो प्रथमे इफ कारण आमे इफ फॉर्मूला व्यवहार करिया पई जाउछु। एबे जी टू सेल को सिलेक्ट करो तापरे इठारे इक्वल टू अर्थात समान चिन्ह टाइप करो तापरे टाइप करो इफ आई एफ टाइप करो जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि एवं शिफ्ट नाइन बटन को प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ करो तापरे जो वैल्यू रे आमे कंडीशन लगाया पई चाहूचु ताको सिलेक्ट करो जो पर वर्तमान 193 को सिलेक्ट करा जाइछि तापरे कंडीशन देवा पई एठारे प्रथमे ग्रेटर देन चिन्ह को दियो एवं एठारे टाइप करो वीडियो रे देखा दिथिया भली 185 टाइप करो अर्थात जो वैल्यू 185 रु अधिक यहाँ पर तुम्हें ऑप्शन लगाओ ऑप्शन लगे प्रथमे सेमिकलन दियो तापर एठारे इनवर्टेड कमा दियो एवं एठारे टाइप कर जदि वैल्यूटी 185 रु अधिक कौन हेबो एठारे टाइप करो पास अर्थात वैल्यूटी 185 रु अधिक हेले पास हेबो या परे इनवर्टेड कमा क्लोज करो एवं तापरे आउ थरे सेमी कॉलन दियो
जदि 185 न होउची तबे कोन हेबो एथि पई आउथरे इन्वर्टेड कमा दियो एवं एठे टाइप करो फेल अर्थात 185 न हेले एहा फेल हेबो एबे इन्वर्टेड कमा शेष करो एवं शिफ्ट एवं जीरो बटन को प्रेस करी ब्रैकेट को क्लोज करो एहा परे गोटे थरो एंटर बटन को दबाओ एहा द्वारा एठार तुम्हें देखी पारिबो G2 सेल ले एठारे वैल्यू आसी जाइछि अर्थात ई फार्मूला लागि जाइछि एवं एठारे पास आसी जाइछि अर्थात 193 185 रु अधिक तेनु एहा पास आसी जाइछि एबे एहा को सिलेक्ट करो एवं एठारे ब्लैक डॉट पाखरे तुम्हारा कर्सर को रखी तुम्हें माउस किमा टचपैड रो बाम बटन को दबाई रखी तळ को टाण अन्य सेल गुड़ी करे समान फॉर्मूला को अप्लाई करिवा पाई एबे तुम्हें देखि पारिबो अन्य सेल गुड़ी करे ई फॉर्मूला द्वारा एठारे उत्तर आसी जाइछि अर्थात तुम्हें देखि पारिबो जेउ गुड़ी को 185 रो कम ता पाखरे फेल आसी जाइछि एई भली भाबरे तुम्हें ई फॉर्मूला को व्यवहार करि पारिबो वर्तमान आमे एंड फॉर्मूला विषय रे सिखिबा एंड फॉर्मूला सहाय्य रे तुम्हें दुईटी वैल्यू को चेक करि पारिबो जदि दुईटी रो वैल्यू सटीक रहिबो तेबे तुम्हारा उत्तर ठीक देखाइबो एवं अन्यथा भूल उत्तर देखाइबो आसो एबे एंड फॉर्मूला रो व्यवहार किपरि करा जाय एही वीडियो देखि सिखिबा वर्तमान आमे एंड फॉर्मूला रा व्यवहार करिबा एथि पई एच कॉलम को आसो एवं H1 सेल ले इठारे तुम्हें एंड टाइप करो एई बळे बारे तुम्हें इठारे एंड टाइप करो एवं H2 सेल को सिलेक्ट करो इठारे आमे फॉर्मूला को व्यवहार करिबा एथि पई प्रथमे समान चिन्ह दियो तापरे AND टाइप करो जो भली वीडियो रे देखा जाई छी एवं शिफ्ट एवं 9 बटन को प्रेस करी ब्रैकेट को आरंभ करो यहाँ परे प्रथमे गोटे लॉजिकल वैल्यू दियो इठारे प्रथमे सिलेक्ट करो 8 रो मार्क को अर्थात 66 66 को सिलेक्ट करो एवं एठारे कंडीशन दियो E2 सेल टी ग्रेटर देन एठारे आउ गुटे मार्क सिलेक्ट करो इंग्लिश रो मार्क को 64 को सिलेक्ट करो एठारे कंडीशन एहा तुम्हें देखि परिबो E2 ग्रेटर देन D2 सेल एहा सठी गटे एवं एठारे सेमी कोलन दियो एवं आउ गुटे कंडीशन दियो एथि पई एठारे टोटल मार्क 193 को सिलेक्ट करो अर्थात F2 सेल को सिलेक्ट करो एवं कंडीशन दियो लेस देन रो एवं ता परे आ गुटिए मार्क को सिलेक्ट करो किंबा गुटे वैल्यू को सिलेक्ट करो एबे वीडियो रे देखा जाइथिया भली एठारे तुमे 8 रो मार्क E2 को सिलेक्ट करो एहा परे शिफ्ट एवं 9 बटन को प्रेस करी ब्रैकेट को क्लोज करो एठारे तुमे देखि परिबो प्रथम कंडीशन टी सटीक एवं द्वितीय कंडीशन टी भूल अटे एबे तुम्हें गोटे थर एंटर बटन को प्रेस करो एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो एठारे फॉल्स आसुची कारण तुम्हें एठारे गोटे थर क्लिक करो H2 सेल उपरे एवं एहा पर आउ थरे क्लिक करो एठारे तुम्हें फार्मूला टी को देखि परिबो एठारे प्रथम कंडीशन टी तुम्हें देखि परिबो E2 सेल अर्थात एठारे 66 D2 सेल ठारो बड़ अटे अर्थात 664 ठारो बड़ अटे तेणु प्रथम कंडीशन टी सठिक अटे एवं द्वितीय कंडीशन टी तुम्हें देखि परिबो इठारे F2 अर्थात 193 सानो अटे E2 ठारो अर्थात 66 ठारो एहा भूल अटे तेणु उत्तर टी फॉल्स आसिला एबे H3 सेल ले तुम्हें आउ थरे फॉर्मूला टाइप करो
समान चिन्ह दियो तापरे ए एन डी टाइप कर एवं शिफ्ट एवं नाइन बटन को प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ कर। एबे तुम्हें आउ गोटे कंडीशन लगाओ एथिपाई प्रथमे गोटे वैल्यू को सिलेक्ट कर। एबे प्रथमे इठारे तुम्हें आर्ट्स रो मार्क को सिलेक्ट कर ई थ्री को ई थ्री सेल को सिलेक्ट कर। यहाँ पर कंडीशन दियो इठारे ग्रेटर देन चिन्ह दियो। यहाँ पर आउ गोटे वैल्यू को सिलेक्ट कर एथिपाई तुम्हें इंग्लिश रो मार्क इठारे डी फोर को सिलेक्ट कर बासठ को सिलेक्ट कर। यहाँ पर सेमी कलन दियो एवं आउ गोटे कंडीशन लगाओ इठारे एफ थ्री सेल को सिलेक्ट कर वन थ्री जीरो को शहे तीस को सिलेक्ट कर एवं कंडीशन लेस देन रो दियो एवं तापर आउ गोटे वैल्यू को सिलेक्ट कर अर्थात इठारे ई थ्री सेल को सिलेक्ट कर। यहाँ पर शिफ्ट एवं जीरो बटन को प्रेस करी ब्रैकेट को क्लोज कर। यहाँ पर गोटे थर एंटर बटन दबाओ तुम्हें देखि पारिबो एठारे उत्तर मध्य फॉल्स आसुची। एतरे फॉर्मूला को चेक करिया पई तुम्हें पुनर्बार यह को सिलेक्ट कर एवं यह पर आउथरे क्लिक कर एवं तुम्हें एठारे फॉर्मूला देखि पारिबो। प्रथम कंडीशन रे ई थ्री डी फोर ठारो बड़ अटे अर्थात 65 62 ठारो बड़ अटे यह सठिक अटे। किंतु द्वितीय कंडीशन रे एफ थ्री अर्थात 130 वैल्यूटी ई थ्री ठारो छोट अटे यही कंडीशन टी भूल अटे। तेणु तुम्हार उत्तर टी भूल आसिला। जदि दुईटी जाक कंडीशन सठिक अटे तेबे उत्तर सठिक आसिबो ट्रू आसिबो अन्यथा फॉल्स आसिबो। एबे इठारे कंडीशन को चेंज करिबा लेस देन को हटाई तुम्हें इठारे ग्रेटर देन चिन्ह दियो एवं गोटे थर एंटर बटन दबाओ। यहाँ द्वारा तुम्हें देखि पारिबो एहा ट्रू आसिला कारण दुईटी जाक कंडीशन सठिक अटे तेणु उत्तर ट्रू आसिला। एठारे तुम्हें चेक करि पारिबो क्लिक करी एठारे तुम्हें देखि पारिबो ई थ्री डी फोर ठारो बड़ अटे एवं सेहिपरि एफ थ्री मध्य ई थ्री ठारो बड़ अटे। तेणु दुईटी जाक कंडीशन सठिक थिबारु एहार उत्तर ट्रू आसिला। एहिभळि भाबरे तुम्हें एंड फर्मुलार व्यवहार करि पारिबो। तापरे तुम्हें और फर्मूला विषय शिखिबो। और फर्मूलार साहाज्य रे तुम्हें दुईटी वैल्यू को चेक करि पारिबो एवं जदि ताहा मध्यरु गोटिए सठिक थिबो तेबे एहा ठीक उत्तर देखाइबो। आस एही वीडियो साहाज्य रे और फर्मूलार व्यवहार विषय रे शिखिबा। वर्तमान आमे और फर्मूलार व्यवहार करिबा। एथिरे जदि दुईटी कंडीशन मध्यरु गोटिए कंडीशन सठिक रहुची तेबे यार वैल्यू ट्रू आसिबो। एथिपाई प्रथमे आई कॉलम को सिलेक्ट कर एवं एथिरे और टाइप कर जो भली वीडियो रे देखा जाइछि। यहाँ पर आई टू सेल को सिलेक्ट कर एथिरे आमे और फर्मूलार व्यवहार करिबा। एथिपाई प्रथमे इक्वल टू टाइप कर समान चिन्ह दियो एवं तापरे ओ आर टाइप कर जो भली वीडियो रे टाइप करा जाइछि एवं तापरे शिफ्ट एवं नाइन बटन को प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ कर। एठारे आमे दुईटी कंडीशन देवा एथिपाई प्रथमे लॉजिकल वैल्यू गोटे सिलेक्ट कर जो भली वर्तमान एफ टू सेल को सिलेक्ट कराई 193 को तापरे कंडीशन लगाओ एठारे ग्रेटर देन चिन्ह दियो एवं आउ गोटे वैल्यू को सिलेक्ट कर। एथिपाई तुम्हें वीडियो रे देखा जाइथिया भली एठारे ई टू सेल को सिलेक्ट कर एवं तापरे सेमी कलन दियो एवं आउ गोटे कंडीशन लगाओ। एथिपाई तुम्हें आउ गोटे वैल्यू को सिलेक्ट कर
इठारे 193 एफ टू सेल को सिलेक्ट कर एवं तापरे कंडीशन लगाओ लेस देन रो एवं तापरे ई टू सेल को सिलेक्ट कर 66 अर्थात 66 को सिलेक्ट कर एहा परे शिफ्ट एवं जीरो बटन को प्रेस करी ब्रैकेट को क्लोज कर एठार तुम्हें देखि परिबो गोटे सठिक अटे एवं गोटे भूल अटे एबे एंटर बटन को गोटे थर प्रेस कर तुम्हें देखि परिबो तुम्हार उत्तर ट्रू आसुची एथिरे तुम्हें गोटे थर क्लिक कर एहा परे तुम्हें चेक करि परिबो एठारे फॉर्मूला जे प्रथम कंडीशन टी सठिक अटे एवं द्वितीय कंडीशन टी भूल अटे यार अर्थ गोटे ठीक रहिले मध्य उत्तर ट्रू आसिबो एइबोली भाबरे तुम्हें और फॉर्मूला रो व्यवहार करि परिबो आसो तापरे काउंट फॉर्मूला विषय रे सिखिबा काउंट फॉर्मूला रो सहाय्य रे तुम्हें तुम्हारो सीट रे केतोटी सेल रे काम करि सारिछो ताहा देखि परिबो एवं तुम्हें सही सबु सेल को काउंट करि परिबो अर्थात गणि परिबो एबे आसो एही वीडियो सहाय्य रे काउंट फॉर्मूला रो व्यवहार विषय रे सिखिबा वर्तमान आमे काउंट फॉर्मूला रो व्यवहार करिबा एथि पई तुम्हें जे 1 सेल रे इठारे काउंट टाइप कर जों भली वीडियो रे टाइप करा जाई छी एवं तापरे जे 2 सेल को सिलेक्ट कर एठारे फॉर्मूला को व्यवहार करिया पई एवं सेठारे काउंट फॉर्मूला रो व्यवहार करिया पई प्रथमे समान चिन्ह दियो तापरे काउंट टाइप कर सी ओ यू एन टी टाइप कर तापरे शिफ्ट एवं 9 बटन को प्रेस करी ब्रैकेट आरंभ कर जेम भली वीडियो रे करा दै छी एहा परे तुमे तुम्हारा डाटा किंबा कौन से वैल्यू को सिलेक्ट करो एथि पई तुमे ए 1 सेल लु तुमे काम करथिबा जी 8 सेल पर्यंत सिलेक्ट करो एहा परे शिफ्ट एवं 0 बटन को प्रेस करी ब्रैकेट को क्लोज करो एहा परे गोटे थरो एंटर बटन को प्रेस करो एहा द्वारा तुमे देखि परिबो सेठारे गोटे वैल्यू आसी जाई छी अर्थात जेतोटी सेल रे तुम्हें काम करिछ सेई सेल काउंट होई एई वैल्यूटी आसी छी 30 टी वैल्यू रे अर्थात 30 टी सेल रे तुम्हें काम करिछ तुम्हें सिलेक्ट करथिबा डाटा मध्ये रो एई सेल गुडी करे तुम्हें काम करिछ एई भली भाबरे तुम्हें काउंट फॉर्मूला रो व्यवहार करि परिबो आसो वर्तमान काउंट ब्लैंक फॉर्मूला विषय रे सिखिबा काउंट ब्लैंक सहाय्य रे तुमे सिलेक्ट करिथिबा सीट रे केतोटी सेल ब्लैंक अछि जानी परिबो एही वीडियो को देखो एवं काउंट ब्लैंक फॉर्मूला विषय रे अधिक सिखो वर्तमान आमे काउंट ब्लैंक फॉर्मूला रो व्यवहार करिबा काउंट ब्लैंक फॉर्मूला रे जेउं सेल गुडी को ब्लैंक रहिताय तहार वैल्यू काउंट करा जाय थाय एथि पई प्रथमे वीडियो रे देखा जायथिया भली प्रथमे एठारे टाइप करिया पई प्रथमे गोटे कॉलम को सिलेक्ट करो एठारे के कॉलम को सिलेक्ट करो एवं के 1 सेल ले तुमे एठारे टाइप करो काउंट ब्लैंक जेउ भली वीडियो रे देखा जाय छी एई भली भाबरे एठे टाइप करो तापरे के 2 सेल को सिलेक्ट करो एठारे फॉर्मूला को व्यवहार करिया पई एवं एथि पई समान चिन्ह दियो तापरे काउंट ब्लैंक टाइप करो जेउ भली वीडियो रे देखा जाय छी यहाँ परे शिफ्ट एवं 9 बटन को प्रेस करी ब्रैकेट को आरंभ करो यहाँ परे तुम्हें वैल्यू अर्थात रेंज को सिलेक्ट करो एथि पई तुम्हें एठारे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को नहीं एठारे प्रथम सेल सिलेक्ट करो अर्थात
ए वन सेल रु तुम्हें काम करिथिबा जी एट सेल पर्यंत सिलेक्ट कर। एहा परे शिफ्ट एवं जीरो बटन को प्रेस करी ब्रैकेट को क्लोज कर। एहा परे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। एहा द्वारा तुम्हें देखि पारिबो वीडियो रे देखा जाइथिया भली एठार गोटे वैल्यू आसी जिवो 7 वैल्यू आसी जाइछि अर्थात 7टी ब्लैंक सेल रहिछि। तुम्हें सिलेक्ट करथिबा डाटा मध्यरु 7टी ब्लैंक सेल रहिछि याकु तुम्हें काउंट मध्य करि पारिबो। एही भली भाबरे तुम्हें काउंट ब्लैंक फार्मूला रो व्यवहार करी खाली थिबा सेल गुड़िक गणि पारिबो जे गुड़िक रे काम होइ नै एवं एहाकु तुम्हें चेक करि पारिबो फार्मूला सह जे भली वीडियो देखि पारुछ। एही भली भाबरे तुम्हें काउंट ब्लैंक फार्मूला को व्यवहार करि पारिबो। वर्तमान तुम्हें समस्ते तुम्हारा फाइल को पीडीएफ फॉर्मेट को किपरि परिवर्तन करिबो ताहा देखाओ। जेहेतु आजिर क्लास आमे इठारे शेष करिबा तुम्हें समस्ते तुम्हारा फाइल को सेव कर एवं तापरे क्याल्क फाइल को बंद कर एवं तुम्हारा कंप्यूटर को सठिक भावरे बंद कर। तेबे आजिर क्लास रे तुम्हें जहाँ सब शिखिल ता हेउची मैनुअल ब्रेक सेल रो कलम सीट फ्रॉम फाइल हाइपरलिंक फंक्शन लिस्ट एवं तापरे शेषरे तुम्हें किछि चैट ऑप्शन गुड़िक विषय शिखिल एवं तापरे तुम्हें किछि फॉर्मूला गुड़िक विषय शिखिल जेमिति कि इफ एंड और काउंट एवं काउंट ब्लैंक फॉर्मूला। कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती